कैसा लगा खा के? भाई देख मैं खाता ही नहीं है खाता ही ना खाता नहीं? तेल तेल पड़ा था ऊपर। तुझे कैसा लगा खा के चिकन? बेकार, उल्टी आ गई हमको। उल्टी आ गई? दवाई लानी तो पड़ी। जात ने लैग पीस करा था तो प्रिंस भाई चिकन खा के कैसा लगा? मजा नहीं आया? ये देख लो शुरू में दूसरा खाना खिलवाया गया है इनका, और देख लो पूरी पब्लिक को और हमें बात को बेकार चिकन खिलाया गया है। ये देख लो आशीष भाई तुम्हें चिकन नहीं खाया? किसी बाराती ने चिकन नहीं खाया है। ये तुझे खाना भाई? मजा आ गया? एक यही बंदा है जिसको मजा आया है। तुझे भी? भाई मजा नहीं आया मुझे। ये सागर भाई को भी मजा आया था, ये वैसे झूठ बोल रहा है। नहीं आया पुलिस वाले